बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के फजल करम से आप सब प्रियस होंगे। मैं ना ऑनर आप देख रहे हैं ऑन मम्मा यूट्यूब चैनल। आज का अल्लाह करते हैं शुरू। मैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थोड़ी देर पहले मैं उठाऊँ, मैं चाय पीता हूँ। चाय में मैं पीऊँगा। अब चाय मैंने पी लिया है। अभी जा रहा हूँ खाने घर कपड़े देने के लिए। अभी चलते हैं खाने घर। अम्मी ने बोला कि कपड़े दे खाने घर। मैं जा रहा हूँ खाने घर कपड़े देने के लिए। चलते हैं। यहाँ से मैं वापस आ चुका हूँ। मैं जा रहा हूँ बाइक का आयल चेंज करने के लिए। उसका आयल खत्म है पड़ा, पेट्रोल बहुत खा रही है। मैंने लीटर पवाया, बस 2 चक्कर लगा ख़त्म हो गया है। मुझे पता चला उसका आयल ख़त्म है पड़ा है। अभी उसका आयल चेंज कराने जाते हैं, लेकिन मुझे पता नहीं है कितने होगा तकरीबन। 500-550 का अभी होगा तकरीबन 800 के 700 के दरमियान होगा। चलते उसका आयल चेंज करते पहले। मैंने कितना लगा रहा था, मुझे भूख की बहुत सारी काट गई है, कपड़े काट गए हैं बहुत सारा, बहुत सोच में मुझे। मैं स्प्रे लाई हूँ यार, अम्मी करेगी, मैं तो नहीं करूँगा, मैं नज़ीब नहीं जाऊँगा। मैं कहते नहीं कहा था, वहाँ से मुझे काट गए हैं बहुत सारा, मुझे तपान मुझे काट गए हैं। अभी मैं इसी का सो भी नहीं सकता। देखिए मेरी मानी ऊपर चढ़ी है, मैं क्या करी हो। ये देख, लेकिन स्प्रे मेरे तो अम्मी को, अम्मी स्प्रे करेगी। आपको मैं दिखाता हूँ स्प्रे मैंने तो अम्मी करी। अम्मी स्प्रे करते हैं, अम्मी करेगी, मैं तो नहीं करूँगा, अम्मी करेगी। जब भी मैं करूँ स्प्रे कर, पीछे जाओ करो। स्प्रे भी कर दिया मुँह के पार। आप देखते हैं मरते मरती उम्मीद है 1 घंटा तक मर जाएंगी। हमने स्प्रे मतलब से सही ज़्यादा किया। अभी एक घंटे मर जाएंगी। अभी देखते हैं 1 घंटे मरती नहीं मरती। स्प्रे हमें करते हैं। अभी मौसम है बदल महीने में। देखें एक एक कागज़ है, ये रस्सी है, ये मैं जानवरों को बांधना है बाहर। ये रस्सी लेके जा रहा हूँ। ये कागज़ है, ये मामू को ढोक पे देने, ये देंगे और इसे ढोक लेके जाएंगे। मेरे बड़े मामू का घर है और ये और मेरे दूसरे मामू का घर है, फोर्थ में। इनके घर कागज़ देने भी जाके देते हैं। डॉग मैंने कागज़ दे दिए हैं। अम्मी और डॉग पर जाके कहीं कुछ चार डालूँ, फिर बांधता हूँ। चलते हैं। तो मैं रख दिया, अभी दो डोंडा की खा पी रहे हैं। मैं यहाँ बांधने गए हैं, चलेंगी। डॉग उन्होंने खा रहा है, ब्रेड और दूध डाल लिया। जा रहा हूँ घर वापस। चलते हैं। घर में वापस आ गया हूँ। मामा को ज़रूरी कागज़ दिया हूँ। मौसम बहुत प्यारा मन है, बादल आसमान पे छा गए हैं। बारिश शुरू हो चुकी है, बहुत अच्छी बारिश हो रही है अभी। मेरे अबू आ गए हैं, इतने महीने के बाद आए हैं मेरे अबू। वो मेरे के लिए क्या लाए, मेरे मेरे लिए आम लाए हैं, वो अपने अबू मुझे खाता हूँ। मेरे तैयार हो के फतह खानी में जा रहे हैं। वहाँ फौत की हुई हैं, फतह खानी में जा रहे हैं मामू के साथ। हमारे गाँव में कितनी फौत की हुई नहीं, अबू तो फतह खानी करेंगे। मेरे अबू मेरे के लिए क्या लाए हैं, वो मेरे के लिए आम लाए हैं और कुरबानी लाए हैं। अब मैं दिखाता हूँ। मैंने खा लिया अभी। आम बहुत मीठा था, जो सा आम था। आज का ब्लॉग ऐसे ही हम करते हैं। वीडियो से लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।